सीख चुके हैं तरीका। तो आज मैं आपको बताऊंगा छींकने का दुरुस्त तरीका और छींकने के दूर। तो छींकने का दुरुस्त तरीका ये है, जब छींक आए तो आवाज़ दबानी है और मुंह छुपाना होता है। मैं हाथ को सामने लाकर इस तरह आवाज़ भी रुक जाएगी और मुंह भी छुप जाएगा, जिसकी वजह से जरासीम हमारे दूसरी तरफ नहीं जाएंगे। जिसको छींक आएगी तो वो कहेगा अल्हम्दुलिल्लाह। छींक का जवाब जिसने सुना है तो वो कहेगा यरहमुकल्लाह। बंदे ने छींका है तो वो उसको अब दुआ देगा, वो कहेगा यगफिरुल्लाहु लना व लकुम, यानी अल्लाह पाक तुम मेरी और इस बंदे की मग़फ़िरत करना।